होते केंद्रीय मंत्री होते कृषी मंत्री होते तो साहेबांचे लगेच दिल्लीच्या आहे साहेबांची वेळ आहे आता राज्यसभा मध्ये चिन्हांसंदर्भात सुद्धा एक तीन चिन्ह सध्या व्हायरल होत आहेत काय काय शिट्टी शिट्टी मध्ये शिट्टी आहे त्यानंतर कब्बशी आहे आणि वटवृक्ष आहे तर हे, हे चिन्ह सध्या माध्यमांमध्ये यावरती चर्चा सुरू आहे नेमकं अधिकृत संदर्भातील माहिती काय बघा आम्ही आयोगच्या निर्णयाच्या विरोधात कालच आमची पेटिशन एक्सेप्ट झालेली आहे आता तारीख निश्चित नाही झाली एक, एक दोन चार दिवसामध्ये त्याच्यावर ते सगळे चर्चा आणि आर्ग्युमेंट होणार आहे जर सुप्रीम कोर्टामध्ये आम्ही गेलेलो आहोत की आम्ही ओरिजिनली नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टी आपण आहोत शरद पवार हे अख्खा जगला माहीत आहे की राष्ट्रवादी म्हणजे शरद पवार शरद पवार म्हणजे पण बेमानी करून न्याय न देता आयोगाने पक्षपात करून हे सगळे सिंबॉल आणि चिन्ह अजित पवार गटला दिलेलं आहे याच्या विरुद्ध आम्ही सुप्रीम सुप्रीम कोर्टामध्ये गेलेला आहोत केस पेंडिंग आहे आम्हाला आशा आहे की सुप्रीम कोर्टा आमच्या पक्षामध्ये काहीतरी निर्णय घेतील त्यांनी नाही दिला तो आम्ही चुनाव आयोग मध्ये जे आहे ते प्रपोज करणार आहे नवीन चिन्हासाठी आमची मानसिक तयारी पण आहे पण जे दिलेलं आहे त्यामध्ये शिट्टी नाही आहे ते आम्ही जे दिलेलं आहे ते कार्य सगळे सक, कुठले कुठले चिन्ह शिट्टी नाही तर मग तर आमचं एक वटवृक्ष आहे आणि एक जे आहे कबशी आहे आणि तिसरा जे आहे ते चष्मा आहे अशा तीन चिन्ह जे आहे चिन्ह चुनाव आयोग ला है सुबह नीतीश राणे ने प्रेस कॉन्फ्रेंस ली थी उन्होंने कहा था कि एनसीपी और शिव उद्धव ठाकरे की शिवसेना जो है वो कांग्रेस में मर्ज होने वाली है क्या कहना चाहेंगे उसके बारे में देखिए नीतीश राणे को गंभीरता से लेने की आवश्यकता नहीं है वो राजनीति के प्ले है वो कब क्या बोलते हैं जब उनके पिता कांग्रेस में थे तो वो बीजेपी के विरुद्ध क्या बोलते थे जब उन्होंने बगावत की तो सेना के विरुद्ध क्या बोलते थे मुझे लगता है कि वो राजनीति में अभी बहुत बच्चे हैं उनको बहुत गंभीरता से लेने की महाराष्ट्र के लोगों की आवश्यकता है सर आप इलेक्शन कमीशन के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में गए हैं तो क्या कहना चाहेंगे उसके बारे में नहीं मुझे आशा है कि देखिए इलेक्शन कमीशन ने तो हमारे साथ न्याय नहीं किया अन्याय किया है ये पूरी दुनिया के लोगों को पता है कि 9 दस जनवरी 10 जून दो हजार उन्नी में, में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की स्थापना माननीय शरद और ये पूरी दुनिया ने देखा कि लाखों की तादाद में शिवाजी मुंबई के शिवाजी पार्क पर लोग मौजूद थे जिस वृक्ष को बाईस तेईस सालों तक पवार साहब ने सींचा बड़ा किया आज उन्हीं से वो पार्टी छीन ली गई ये तो सारा सारा न्याय है पूरी दुनिया देख रही है लेकिन सब जानते हैं कि चुनाव आयोग जो केंद्र सरकार है मोदी जी के दबाव में काम कर रहा है कोई भी संस्था केंद्र की आज स्वतंत्र तरीके से काम नहीं कर पा रही है वो ईडी हो सीबीआई हो या दूसरी कोई इनकम टैक्स की एजेंसी हो कि चुनाव आयोग हो यहाँ तक कि बहुत हद तक न्यायालय को भी प्रभावित करने की कोशिश की जा रही है तो ऐसे में चुनाव आयोग ने वही कुछ किया जो केंद्र सरकार ने जो स्क्रिप्ट उसको लिख कर दी थी वही निर्णय उन्होंने लिया है लेकिन मुझे आशा है सुप्रीम कोर्ट से हमें बहुत उम्मीदें हैं बहुत भरोसा है देश के लोगों की निगाहें सुप्रीम कोर्ट पर टिकी हुई है मुझे आशा है कि हमारी पिटीशन कल एक्सेप्ट हो गई है उस पर जिस दिन भी चर्चा हो जाएगी हमारे हक में जो है वो न्याय हमको मिलेगा अगर नहीं मिलेगा तो फिर जो प्रक्रिया होती है चुनाव आयोग में जाके नए चुनाव निशान और पार्टी के नाम के लिए हम लोग प्रयत्न करेंगे आपने तीन नए चुनाव आयोग के सिंबल के नाम दिए तो कौन से कौन से आपसे जानना चाहेंगे देखिए एक तो सब लोगों की चर्चा के बाद जो वट वृक्ष है उस वट वृक्ष दिया है दूसरा जो है वो कब्बशी है और तीसरा जो है वो चश्मा है ऐसे तीन चुनाव चुनौत तो पैनल जो है वो आयोग को दिया गया है थैंक यू